हमारे जीवन का कायाकल्प कर दिया है। आपके उपस्थिति से शीघ्र ही कैलाश पूर्णतः व्यवस्थित एवं संपन्न हो जाएगा। जाओ नंदी, जाके सारे शिवगणों को भोजन हेतु आमंत्रित करो। जी माता। हमारे सहपाठी और मित्र आप ही तो हैं। अपने हृदय की सारी चर्चाएं हम आप ही से तो करेंगे। यही कारण है कि आज हम आपको यहाँ स्थापित कर रहे हैं। ये क्रंदन कैसा? हमें देखना चाहिए। मुक्ति देवी, मुक्ति, मुक्ति देवी, मुक्ति। मुक्ति पाने के लिए हम कब से तरस रहे हैं। आपका यहाँ उपस्थित रहना उचित नहीं है। कृपया आप यहाँ से प्रस्थान करें। किसी को भी यहाँ आने की अनुमति नहीं है माता। कृपया आप मेरे साथ लौट चले।